السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم عن عثمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه متفق عليه معزز صدر اجلاس زینت اسٹیج کی زینت بنے موقر علماء کرام معزز سامعین امائدین شہر اور پردہ نشین خواتین اسلام تقریباً 25 منٹ میں انشاءاللہ مجھے جو خطاب میں باتیں آپ کے سامنے کچھ کہنی ہیں انشاءاللہ اپنے وقت کے اس وقت میں انشاءاللہ سمیٹنے کی کوشش کروں گا۔ معزز حاضرین ہم نے اپنے گفتگو کے خطاب میں سورہ حجر کی دو آیتیں پڑھی ہیں اور آپ جانتے ہیں کہ قرآن کریم میں جو صورتیں ہیں بعض مکی ہیں بعض مدنی ہیں اور یہ مکی صورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑے اچھے انداز میں تسلی دیتے ہوئے یہ بتاتا ہے کہ اے اللہ کے نبی، ہم نے آپ کو قرآن دیا، سورہ فاتحہ دیا۔ یہ قرآن دنیا کی بہت بڑی دولت ہے، دنیا اہل دنیا اس کی ہری بھری نعمتوں اور کفار کی ظاہری ترقی چمک دمک کو دیکھ کر اپنا دل چھوٹا نہیں کرنا چاہیے۔ معزز حاضرین، مدرسہ دارالسلام لتحفیظ القرآن میں آج جو حفاظ فارغ ہو رہے ہیں، اگرچہ دنیا ان کی قدر کرے یا نہ کرے، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ان کا بہت بڑا درجہ ہے۔ جب ابھی اسٹیج پر آوا پہنایا جا رہا تھا تو مجھے وہ حدیث یاد آ رہی تھی کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی حافظوں کے والدین کو سورج سے زیادہ چمکنے والا تاج پہنائے گا۔ والدین پوچھیں گے کیا ہے، تو کہا جائے گا بِأَخْذِ وَلَدِكُمُ الْقُرْآنَ، تمہارے بچوں نے قرآن کو یاد کیا ہے، اسی وجہ سے تم کو یہ عزت دی جا رہی ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ دنیا کی ظاہری چمک دمک کو ترقی کو سب کچھ نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ جس کے سینے میں قرآن ہے، جس کے گھر میں حافظ ہے، یہ قرآن بہت بڑی دولت ہے اور حافظ بھی بہت بڑی دولت ہے۔ ایک موٹی مثال ہم آپ کے سامنے دیتے ہیں، اگر ایک وقت میں ایک امام نہ آئے تو کتنے لوگ پریشان ہوتے ہیں، دیکھتے ہیں کوئی نمازی، کوئی نماز پڑھانے والا نہیں ہے۔ ایسے وقت میں اگر کوئی حافظ قرآن مل جائے تو پورے مسلیوں کے مسئلہ بہت آسان ہو جاتا ہے۔ معزز حاضرین، قرآن جس کے سینے میں ہوتا ہے وہ اندھیری راتوں میں اٹھ کر رب کی رضا کی خاطر پڑھتا ہے تو وہ شریعت کی نظر میں قابل رشک ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو رشک سے، حسد سے منع فرمایا، حسد نہیں کرنا چاہیے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رشک کرنے کی اجازت دی۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، دو لوگ قابل رشک ہیں، ان میں سے ایک آدمی وہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن دیا، اس قرآن کو لے کر وہ دن میں بھی قیام کرتا ہے، رات میں بھی قیام کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرتا ہے، تو ایسا شخص قابل رشک ہے۔ میں تو سمجھتا ہوں جس معاشرے میں حفظ قرآن کا مدرسہ ہو، جہاں حافظ ہوتے ہیں، وہ قابل رشک مدرسہ ہے۔ اسی لیے عبدالرزاق البدر حفظہ اللہ نے کہا، قرآن حفظ کرنے والا قابل رشک نہیں، بلکہ قرآن کو یاد کر کے اس پر عمل کرنے والا اور اس کی طرف دعوت دینے والا قابل رشک ہے۔ معزز حاضرین، یہ بات بھی آپ سمجھ لیں، جو قرآن یاد کر لے وہ قابل رشک ہے، اور اس کے لیے بہت سے فضائل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے۔ یہ بات یاد رکھیں، قرآن صرف یاد کر لینا قابل رشک نہیں ہے، قرآن کو یاد کرنے کے بعد اس کے ذریعے اپنی زندگی گزارنا، اس کی روشنی میں فیصلے کرنا اور یہ دوسروں کو سکھانا مکمل طور پر جو ہے قابل عمل ہے۔ ہم نے ایک حدیث ہم نے آپ کے سامنے پڑھی، حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے بہتر انسان وہ ہے جو قرآن کو پڑھے اور پڑھائے۔ یہاں دیکھیے، علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے یہی اچھی ایک بات بتائی۔ عموماً کیا ہوتا ہے، قرآن یاد کرانے والے، مکتب میں پڑھانے والے اور قرآن کو حفظ کرانے والے اساتذہ کو ایک معمولی تنخواہ
मौका देकर मुआशरा खामोश हो जाता है। हालांकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान पढ़ने वाला पढ़ाने वाला दुनिया का सबसे बेहतर इंसान है। इस बारे में इब्ने तैमिया रहिमहुल्लाह कहते हैं, सिर्फ कुरान का हाफिज बनाने वाला खैर नहीं पाता, बल्कि तर्जमे कुरान पढ़ाने वाला मदरसे में, इसी तरीके से तफसीर पढ़ाने वाला भी इस खैर में मुकम्मल तौर पर शामिल हो जाता है। मोहतरम हाजरीन, आज हम देखते हैं कि उम्मत कुरान से दूर हो रही है। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि आज दुनिया ने दुनिया की ज़ाहिरी चमक दमक को देखकर सब कुछ समझ लिया है। हालांकि यह ज़ाहिरी चीज़ है। आप देखेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना, सहाबा का ज़माना, ये ज़माना क्यों सबसे बेहतर हुआ? उसका सबसे बड़ा सबब यह है कि इन ज़मानों में कुरान के साथ उम्मत लगी हुई थी। जैसा कि इमाम मालिक रहिमहुल्लाह ने कहा, लन यसलुह आखिरु हाज़िहिल उम्मा इल्ला बिमा सलह बिही अव्वलुहा, कहा कि उम्मत का आखिरी हिस्सा उसी वक्त कामयाब हो सकता है जबकि वो पहले सहाबा के मनहज पर चले। तो अल्लाह के नबी का ज़माना, सहाबा का ज़माना, ताबीन के ज़माना बेहतर इसलिए था कि वो ज़माना कुरान से लगा हुआ था। उस ज़माने में रहने वाले लोग कुरान से मुकम्मल तौर पर अपना रिश्ता जोड़े हुए थे। मोहतरम हाज़रीन, कुरान को याद करना बहुत बड़ी नियमत है। अब्दुल मोहसिन अब्बास हफ़िज़हुल्लाह मेरे असातिज़ा में से हमेशा वो एक बात कहा करते थे, कुरान को याद करना बचपन में भी हो सकता है, बड़ी उम्र में भी हो सकता है। कुछ लोग कुरान को याद करने के वास्ते बड़ी उम्र में सोच कर जो है रंजीदा हो जाते हैं। नहीं, आप हजरत सहाबा इकराम को देखो, हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु, दूसरे सहाबा इकराम, जब वो ईमान लाए तो उनकी उम्र 30-35 साल की थी। जब उन्होंने इस्लाम को गले से लगाया तो उन्होंने जवानी में कुरान को याद किया। ये अलग बात है कि 8 साल की उम्र में एक बच्चे को अगर मदरसे में डाल दिया जाए, कुरान उनके जहनों में वैसे बैठता जाए जैसे पत्थर में लकीर की तरह बैठता है। आप देखते हैं तोते को कोई चीज़ याद कराई तो वैसे रट लेता, ऐसे ही बच्चे कुछ भी समझते नहीं, ना अरबी ज़बान समझते, ना ग्रामर समझते, बस तोते की तरह रट की तरह रट लेते हैं। मगर माशाअल्लाह जब वो मुसल्ले पर जानी मास पर खड़े होते हैं तो अल्लाह तबारक व ताला उनको ऐसी तौफीक देता है, ऐसे मालूम होता है कि अल्लाह तबारक व ताला ने उनके लिए कुरान को आसान कर दिया है। मोहतरम हाज़रीन, हमारी आपके लिए नसीहत ये है, कुरान को याद करने के लिए मदरसे में जाना ही ज़रूरी नहीं है। अगर आप के अंदर अज़्म जवा हैं तो आप कुरान मुकम्मल तौर पर जो है आराम से याद कर सकते हैं। जानते हैं ऐसी मिसालें भी माशाल्लाह मौजूद हैं। एक आलिम दीन थे जो गैर हाफिज थे, जिनको रमज़ान में तरावी पढ़ाने के लिए बुलाया गया। वो गए, दिन भर बैठ के कुरान याद करते, माशाल्लाह शाम में एक पारा सुनाते। इस तरीके से पूरे रमज़ान में वो हाफिज़ कुरान बन गए माशाल्लाह। लॉकडाउन में भी आपने कई ऐसे वाकयात सुने होंगे कि 6 महीनों में लोगों ने कुरान याद कर लिया। बस जैसे कहते हैं अज़्म जवा होती हैं, तो जिसे अरबी या उर्दू में शेर आता है, इंसान के अंदर जज्बा होता है तो मंजिलें अल्लाह तबारक वाला बहुत आसान करता है। और अल्लाह ताला ने सूरह कमर में यही बात कही, कहा वलकद यस्सरनल कुरान लिज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर। अल्लाह ताला ने कहा कि हमने कुरान को आसान किया है। कुरान को आसान करने का क्या मतलब? कुरान को आसान करने का मतलब यह है कि हमने उसके हिफ्ज को मुकम्मल तौर पर आसान कर दिया है। हम आपके सामने पूछते हैं, हमारे बच्चे हजार हजार सफहात की पढ़ते हैं, किताबें पढ़ते हैं, डिग्रियां, लेकिन वो पूरा याद नहीं करते। लेकिन कुरान करीम ऐसा कलाम पाक है जिसको याद करने को अल्लाह तबारक व तआला ने मुकम्मल तौर पर आसान फरमाया है। मोहतरम हाज़रीन, एक मुसलमान की इज्जत बहुत ज़रूरी है, मगर इसी तरीके से एक हाफिज़ कुरान की इज्जत करना भी बहुत ज़रूरी है। हमारे पास होता क्या है, माह रमज़ान में किसी हाफिज़ को ला लिए और कुरान ख़त्म करने के बाद सबके सामने पैसों का कवर दे के ख़त्म कर दिए। हमने जो है हाफिज़ कुरान की तकरीम का एज़ाज़ का मतलब ये समझा। देखो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुफ्फाज़ सहाबा का बड़ा अहतमाम करते थे। बेरे माउना में एक लंबी एक बड़ी तादाद को जो है ले जाकर कुफ्फारे मक्का ने धोखे से कत्ल कर दिया हुफ्फाज़ सहाबा को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना दुख हुआ, हज़रत अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन हुफ्फाज़ सहाबा की शहादत में एक महीने तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ नमाजों में क़ुनूत नाज़िला का अहतमाम करते रहे। अगर आप हुफ्फाज़ की इज़्ज़त देखना चाहते हैं तो हज़रत उमर इब्न खत्ताब रज़ी
رضی اللہ عنہ کو دیکھو, ایک دن حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایک غلام کو گورنر بناتے ہیں مکے کا. لوگ پوچھتے ہیں یہ کالے کلوٹے غلام کو کیوں آپ مکے کا گورنر بناتے ہیں؟ تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے کیا جواب دیا؟ کہنے لگے, کیا تم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بات نہیں سنی, اللہ تعالیٰ قرآن کے ذریعے قوموں کو اٹھاتا ہے. یہ دکھنے میں کالا کلوٹا غلام ہے مگر یہ حافظ قرآن ہے. اس حدیث کے پیش نظر میں نے اس کو مکے کا گورنر بنایا. موضوع حاضرین, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حفاظ کی بڑی تکریم کرتے تھے. سیرت کا یہ موضوع بھی ہمیں یہ تقاضا کرتا ہے کہ ہم رمضان ہی میں نہیں ہمیشہ حفاظ کی مکمل طور پر تکریم و اعزاز کریں. جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حفاظ صحابہ کی تکریم کرتے ہوئے کیا فرمایا؟ خذ القرآن من اربعۃ, کہا اے لوگو اگر تم قرآن سیکھنا چاہتے ہو تو چار صحابہ کو لازم پکڑو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں عبداللہ ابن مسعود کا نام لیا, سالم کا نام لیا, معاذ بن جبل کا نام لیا, ابی ابن کعب کا نام لیا. یہ چار صحابہ ہیں. یہ چار صحابہ حالانکہ دوسرے صحابہ بھی قرآن پڑھتے تھے, حافظ تھے, مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چار ناموں کا تذکرہ کیوں فرمایا؟ اس کی وجہ بیان کرتے ہوئے علامہ نووی رحمہ اللہ نے کہا, یہ وہ چار صحابہ ہیں جنہوں نے قرآن کے لیے اپنی زندگیاں وقف کر دی تھیں. اور ماشاءاللہ اس حدیث کی تشریح میں علامہ ابن حجر رحمہ اللہ نے یہ بات بھی بتائی ہے, ان چار صحابہ میں دو مہاجر ہیں, دو انصاری ہیں. اور ان چاروں صحابہ کا تذکرہ جب عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کے سامنے ہوتا تو حضرات صحابہ اکرام ایک دوسرے سے بڑی محبت کرتے تھے. تو حفاظ صحابہ کی مکمل طور پر محبت کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حفاظ کی کیسے محبت کرتے, بلکہ ہمت افزائی کے لیے ان سے قرآن بھی سنتے تھے. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے سورہ شعراء میں کہا, وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَى قَلْبِكَ, یہ قرآن دنیا کے سب سے پاکیزہ دل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر اترا ہے. آپ کو دوسروں سے قرآن سننے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زندگی میں جن جن صحابہ سے قرآن سنا ان صحابہ کی خوش نصیبی کا کیا عالم ہوا ہوگا. وہ کون تھے صحابہ جن سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن سنا؟ ایک ہیں ابن مسعود. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن کہا, اے ابو مسعود قرآن پڑھو. ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا, یا رسول اللہ قرآن تو آپ کے دل پر اترا ہے, میں کیوں قرآن پڑھوں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملہ فرمایا, انی اریدو ان اسمعہ من غیری, میں دوسروں سے قرآن سننا چاہتا ہوں. حضرت عبداللہ مسعود رضی اللہ عنہ سورہ نساء پڑھنا شروع کرے, فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید, پر آئے اللہ کے نبی نے فرمایا, ابن مسعود رک جاؤ. کیوں؟ اس لیے کہ یہ آیت قیامت کے دن کے منظر کو پیش کرتی ہے. ابن مسعود نے کہا, جب میں نے اپنا چہرہ نبی کے چہرے انور کی طرف اٹھایا تو ذمہ داری کی وجہ سے آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. موضوع حاضرین, اسی طریقے سے اللہ کے نبی حفاظ صحابہ کی تکریم کیسے فرماتے دیکھو. یہ حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ ہیں. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے ابی تم مجھے قرآن پڑھ کر سناؤ. فرمایا, یا رسول اللہ قرآن تو آپ پر اترا ہے, میں کیوں پڑھوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا تھا, اے ابی تم قرآن پڑھو, اللہ نے تمہارا نام لیا ہے. ماشاء اللہ, کیسے تھے حضرات صحابہ اکرام. اللہ تعالیٰ صحابہ کا نام لے کے نبی سے بولتا تھا, اے اللہ کے نبی آپ ان سے قرآن سنو. ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ نے جب یہ سنا تو کہنے لگے, یا رسول اللہ اللہ سمانی بہذا, کیا حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے ساتوں آسمانوں سے میرا نام لیا ہے؟ یہ سننا تھا, روایتوں میں آتا ہے, بقا من شدت الفرح, حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ خوشی سے رونے لگے. اسی طریقے سے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ بھی قرآن بڑا اچھا پڑھتے تھے. جیسے داؤد علیہ السلام کی اچھی آواز تھی نا, جب وہ پہاڑوں کے درمیان میں بیٹھ کر تورات کو پڑھتے, پرندے بھی پہاڑ بھی ان کے سامنے ان کے ساتھ مل کر مکمل طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے تذکرے بیان کرتے تھے. ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں ابو موسیٰ اشعری کے گھر سے گزر رہے ہیں. تو ابو اللہ کے نبی کی عادت کیا تھی, جہاں کہیں اچھے قرآن پڑھنے کی آواز آ جاتی وہاں رک جاتے. آج دیکھو امت کا ذوق کیسا ہے, ہمارے کان اس وقت کھڑے ہوتے ہیں جب ہم ٹک ٹاک سنتے ہیں, ہمارے کان اس وقت کھڑے ہوتے ہیں جب ہم گانے سنتے ہیں, ہمارے کان اس وقت کھڑے ہوتے ہیں جب ہم بیکار کی بات سنتے ہیں. اپنے ذوق کو بدلو. نبی کا جیسا پاکیزہ ذوق تھا, اپنا ذوق ویسے بناؤ. اللہ کے نبی نے فرمایا, مجھے اشعری قبیلے کے ان لوگوں کے گھروں کا پورا علم ہے جہاں سے قرآن کے اچھے پڑھنے کی آواز آتی ہے. ایک دن اللہ کے نبی
बढ़ जा रहे थे, अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु अच्छी तरह कुरान पढ़ रहे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ खड़े हो गए, पूरा कुरान पढ़ा। देखो सहाबा के घर कैसे थे, उनके घरों से आवाज़ कैसी आती थी, कुरान की आवाज़ आती थी। आज मुसलमानों के घरों से कव्वालियों की आवाज़ आती है, नज़मों की आवाज़ आती है, गानों की आवाज़ आती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अबू मूसा रज़ियल्लाहु अन्हु आए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ऐ अबू मूसा, मैंने बाहर खड़े होकर तुम्हारी तिलावत कुरान सुनी है, कुर्बान जाओ इस उसवे पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सहाबी के कैसे हिम्मत अफजाई फरमाई, कहा लकद उती तमिजमार मिम मजा मेरी आली दाऊद, अल्लाह ताला ने दाऊद को पढ़ने का जो बेहतरीन तरीका दिया था, अल्लाह ताला ने कुरान पढ़ने का अच्छा तरीका तुमको भी दिया है। यह सुनना था अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, अगर ये मुझे मालूम हो जाता कि आप घर के बाहर खड़े हैं तो अच्छे अंदाज से और कुरान पढ़ता। हमारी इस मदरसे के असातिज़ा से गुजारिश ये है, इन बच्चों की हौसला शिकनी मत करो, हिम्मत अफजाई करो। असातिज़ा की तरफ से हिम्मत अफजाई का एक बोल तालिब इल्म के मुस्तकबिल को रोशन बना देता है। इसी तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हजरत सहाबाए कराम में हुफ्फाज़ सहाबा की तकरीम कैसे थी, देखो ये हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु हैं, अपने सामने बड़े बड़े लंबी दाढ़ियाँ वाले बुजुर्ग बदरी साहबा को बिठाए हैं, उनके दरमियान में एक 15 या 16 साल के लड़के इब्ने अब्बास को बिठाया, तो बुजुर्ग बदरी साहबा ने क्या कहा, ये क्या बात है खलीफा, हम बूढ़ों के दरमियान में एक बच्चे को बिठा कर ला हैं, कल हम में से हर एक आदमी अपने बच्चे को लेकर आते हैं। देखो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु की तकरीम कैसे फरमाई। अच्छा ठीक है, बूढ़े बदरी साहबा को बिठाया, साथ में इब्ने अब्बास को बिठाया, और उसके बाद इज़ा जा नसरुल्लाह वल फतह का माना पूछा, सारे साहबा ने क्या कहा, अल्लाह ताला की मदद आती है, फलां फलां होता है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा बड़े बड़े सहाबा की तकरीम करते हुए मजलिस के आदाब का ख्याल करते हुए खामोश बैठे थे। खलीफे हजरत अमीर उमिनीन उमर खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, आए भतीजे तुम क्या खामोश बैठे हो, इस सूरत के बारे में क्या कहते हो। तो उस वक्त अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा ने फरमाया, यह सूरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल की खबर देती। यही तो था जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह सूरत उतरी, अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु रोने लगे। देखो सूरत को पढ़ने का यह सिद्दीकी मिजाज उम्मत में आता है तो उम्मत को रुला के रख देता है। हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इब्ने अब्बास से कहा, ये तुम ये जो कहते हो कि यह सूरत रसूलुल्लाह के वफात की तरफ इशारा करती है, आज से पहले मैंने यह बात किसी से नहीं सुनी और यह बात मैं सिर्फ मुकम्मल तौर पर तुमसे ही सुन रहा हूँ। मोहतरम हाजरीन, याद रखिए हुफ्फाज की इज्जत होना चाहिए। अहद रिसालत को वाकया बयान करके अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं। एक सहाबी थे जिनका नाम था अमर रजी अल्लाह अन, जो तकरीबन 6-7 साल में मुसलमान हो गए और कबाइल पर से गुजरते गुजरते उनको कुरान याद हो गया, उनका पूरा कबीला मुसलमान हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा पूरा कबीला मुसलमान हुआ तो वो कबीले के इमामत के लिए किसी को कुरान पढ़ना नहीं आता। आपने उस बच्चे को बुलाया और कहा, तुम 6-7 साल के हो, तुम अपने कौम के इमाम हो। और अब जानते हैं वो छोटा सा बच्चा जब नमाज पढ़ा था उसके पास कपड़े भी नहीं थे, जब वो सजदा करता तो शर्मगाह नजर आती थी। उस कबीले की औरतों ने कहा कि हमारे इमाम की शर्मगाह नज़र आती है, सब चंदा करके उस बच्चे को कपड़े पहनाते। देखो कैसे ख्याल करते थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, पूरे लोगों ने चंदा करके कपड़े दिए तो वो 6 या 7 साल के सहाबी इमाम कहते हैं, मुझे अपनी ज़िंदगी में कभी उतनी खुशी नहीं हुई उस कपड़ों को पाकर जितनी खुशी मुझे मुकम्मल तौर पर हुई। मोहतरम हाज़रीन, कुरान को याद कर लेना कमाल नहीं है बल्कि उसकी हिफाजत करना बहुत ज़रूरी है। आज हम देखते हैं कुरान तो याद कर लेते हैं, याद रखिए कुरान जितना आसानी से याद होता है उतना ही जल्द भुला दिया जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान के साथ जुड़े रहो। जैसे देखो ऊंट को, उस वक्त ऊंट रहता था ना, आपने मिसाल दी, ऊंट के रस्सी में अगर गर्दन रहेगी तो ऊंट बंधा रहेगा, अगर ऊंट को छोड़ देगी तो बगैर रस्सी भाग जाएगा। इसी तरीके से कुरान के साथ लगे रहोगे, कुरान याद रहेगा। अगर कुरान नहीं पढ़ेंगे तो मुकम्मल तौर पर जो है
क्या भुलाए जाओगे। हम आपके सामने असलाफ की मिसालें पेश करते हैं, ये मिसालें सही हैं। हज़रत उस्मान इब्न अफ़ान रज़ी अल्लाहु अन्हु के बारे में आता है, काबतुल्ला के पास एक रकात में पूरा कुरान पढ़ते थे। अल्लामा बिन बाज़ रहिमहुल्लाह साले उसैमी हफ़िज़हुल्लाह से सवाल किया गया कि क्या ये रिवायतें सही हैं, बोले हाँ ये रिवायतें सही हैं। हज़रत मिक़दाद इब्न अस्वद और हज़रत सहाबा इकराम पूरे 7 दिन में ये कुरान पढ़ लेते थे। इसीलिए आप देखेंगे कुरान के अंदर मुकम्मल तौर पर 7 मंजिलें हैं। कुरान को याद करके भूल जाना ये बड़ी बदनसीबी है। अल्लामा इब्न तैमिया रहिमहुल्लाह ने कहा, फ़इन्ना निस्यान अल-कुरान मिनज़्ज़ुनूब, कुरान इंसान भूलता क्यों है, गुनाहों की वजह से। लिहाजा इस मदरसे के असातिज़ा से हमारी गुजारिश है कि अपने बच्चों को छोटे ही से मुकम्मल तौर पर गुनाहों से दूर रखें। और ख़ुसूसन इस वक्त सोशल मीडिया की वजह से बच्चों के हाथ में फ़ोन आता है ना, ये हमारी याददाश्त पर मुकम्मल तौर पर बड़ा बुरा असर पड़ता है। ज़हाक़ इब्ने मुज़ाहिम रहिमहुल्लाह कहते हैं, इंसान कुरान भूलता है गुनाहों की वजह से। और एक बात भी आपको बताते हैं, अल्लामा इब्ने हजर रहिमहुल्लाह ने यह बात बताई है। वो कहते हैं, असलाफ में से किसी एक में बहुत बड़े आलिम दीन थे, कुरान भूल गए। क्यों कुरान भूले? दूसरों की इज्जत से खेलने की वजह से। यही भी सबब बन सकता है। और उसी तरीके से कुरान को तलबा के जहनों में कायम रखने के लिए ये बताया जाए कि उनमें नवाफिल में और कुरान को पढ़ने का मुकम्मल तौर पर अहतमाम करें। बच्चे क्या करते हैं, ये जुज़ अम्मा की छोटी छोटी सूरतें पढ़ के रुकू सजदा करके ऐसे ही मार के चले जाते हैं। नहीं, आप बच्चों को बराबर ये बताओ मदरसे में, एक महीने में जो सुनन और नवाफिल में कुरान को मुकम्मल करेगा उसे इनाम दिया जाएगा। मैं जामिया दारुस्सलाम के एक ऐसे तालिबे इल्म को भी जानता हूँ जो पढ़ने के ज़माने में सुनन और नवाफिल में कुरान पढ़ते थे। माशाअल्लाह, जैसे अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह ताला इस कुरान के ज़रिए इतना ऊपर उठाता है ना, वो तालिबे इल्म फारिग होने के बाद मदीना गए, नाम नहीं लेना चाहता मैं, मदीना गए। मदीना जाने के बाद उनके कुरान पढ़ने के अंदाज़ को देखकर मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक अजमी बैठकर अरब को कुरान पढ़ा रहा है। देखो कैसी बरकतें होती हैं। 4 साल मुकम्मल करने के बाद मजिस्टर में दाखिला, उसके बाद पीर हज्जी तक ले गए। सच फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इन्नल्लाह यरफ़ु बिहाज़ल किताब अक़वामन, अल्लाह ताला कुरान के जरिए मुकम्मल तौर पर उठाता है। और उसी तरीके से बच्चे जब मदरसे में रहते कुरान याद कर लेते हैं, मदरसे से घर चले गए तो हमारे घरों में कुरान जो अलमारियों में रखा जाता है उस पर धूल जम जाती है। क्यों? इसके लिए उसको उठाया नहीं जाता। लिहाजा घरों में कुरानी माहौल होना चाहिए। जब तक बच्चा हाफिज़ कुरान सुबह में कुरान की तिलावत ना करे उस वक्त तक उसको नाश्ता ना दिया जाए, जब तक वो दुआ का अहतमाम ना करे, ऐसा प्रोग्राम बनाया जाए घर के माहौल का कि कुरानी माहौल ऐसे पैदा करे घरों में बच्चे खुद ब खुद मुकम्मल तौर पर उसकी तरफ तवज्जो दें। और उसी तरीके से यहाँ शोबे हिफ्ज़ के असातिज़ा भी कुछ बातें मैं बताना चाहता हूँ। ये है कि शोबे हिफ्ज़ में जो असातिज़ा काम करते हैं, एक जगह बैठे बैठे बेजार हो जाते हैं। बेजार नहीं होना चाहिए। देखिए इखलास में जो काम होता है अल्लाह तबारक व तआला बहुत इज्जत देता है। और आप ये बात याद रखें, दुनिया वालों की नज़र में शोहरत पा के क्या करेंगे। अगर आप गुमनाम हैं अल्लाह ताला आपसे मोहब्बत करेगा, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाहा युहिब्बुल अब्द अत्तकी अलगनी अलखफी। और उसी तरीके से असातिज़ा के लिए दूसरी जिम्मेदारी यह है कि उस्ताद के अंदर इदारे का बच्चों का दर्द होना चाहिए। आप ये समझें, ये पत्थर हैं, इनको तराश कर मुझे हीरा बनाना चाहिए। और ये बात याद रखें आप, जैसे बच्चे माँ बाप के लिए दुआ करते हैं, अगर आपने अपने बच्चों को नेक बनाया वो भी आपके हक में दुआ करेंगे। देखो अबू हनीफा रहिमहुल्लाह को, उन्होंने अबू यूसुफ जैसा शागिर तैयार किया। अबू यूसुफ क्या बोलते हैं, अबू यूसुफ रहिमहुल्लाह, जब भी मैं नमाज पढ़ता नमाज के बाद अपने उस्ताद के लिए दुआ करता, ऐ अल्लाह तो अबू हनीफा की मग़फ़िरत फरमा दे। मोहतरम हाज़रीन, इसी तरीके से शोबे हिफ़्ज़ में पढ़ाने वाले असातिज़ा को सब्र भी करना चाहिए। वैसे मसाजिद में मदारिस में रहने वाले उलमा सब्र करते हैं, लेकिन इन बच्चों की शरारतों पर सब्र करना भी ये बहुत ज़रूरी है। और उसी तरीके से असातिज़ा के लिए ज़रूरी है कि मखारिज और तजवीद के कवायद को भी मुकम्मल तौर पर जानते हों। और ख़ुसूसन हिंदुस्तान में ये शोबे हिफ्ज़ के मदारिस में तजवीद तो सिखाई जाती है मगर लहजा सिखाया नहीं जाता। जब ये कुरान पढ़ते हैं तो क्या होता है, अजमी लहजा आता है, लिहाजा इनके अंदर अरबी लहजा पैदा करने की कोशिश करें। इसके लिए क्या करना चाहिए, शेख अली हुज़ैफ़ी हैं, मोहम्मद सिद्दीक़ अल-मिनशावी हैं, इन जैसे बड़े बड़े माहिर कुर्रा के जो है चीज़ों को लेकर तलबा के सामने प्रैक्टिस करें। और उसी तरीके से शोबे हिफ्ज़ के असातिज़ा से और
मुताबिक हमारी क्या है मतलब दरख्वास्त है, उमूमन शोबे हिज़ में पढ़ने वाले बच्चे शरीर होते हैं और असातिज़ा उन पर तवज्जो भी नहीं देते। जब वो हिफ्ज़ के मरहले में पढ़ कर आलिमियत में जाते हैं तो वहाँ आलिमियत में उनको उनकी शरारत पर जो है काबू पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। लिहाजा आप उनके सीने में कुरान जैसे बैठाते हैं, ये कुरान हमारी तरबियत का सबसे बड़ा मजदर है ना, लिहाजा उनकी अखलाक़ी तरबियत करना भी बहुत ज़रूरी है। इसी तरीके से असातिज़ा से और एक बात भी है, उमूमन शोबे हिफ्ज़ के बारे में मशहूर ये है कि शोबे हिफ्ज़ में बहुत मारा जाता है, इस वजह से लोग अपने बच्चों को शोबे हिज़ में डालते ही नहीं हैं। सुलेमान रोहेली हफीज़ाहुल्लाह से पूछा गया कि क्या शोबे हिज़ में तलबा को मार सकते क्या? देखो अल्लाह ताला ने मारने का जो नज़म रखा है, बीवी को भी मारने का हुक्म दिया गया तो वहाँ इब्ने अब्बास कहते हैं मिसवाक से मारो, औरत को मिसवाक से मारने का हल्की मार मारने का हुक्म दिया गया। यह कैसे हो सकता है कि शोबे हिज़ में हम बेतहाशा मारें नहीं, आप हल्की मार मारें? उस्तादुल असातिज़ा मौलाना अबुल बयान हम्माद साहब उमरी हफीज़ाहुल्लाह के बारे में आता है, जब वो अपने हमारे तो उस्ताद नहीं, हमारे से पहले असातिज़ा बयान करते, जब वो बच्चों को मारते तो क्या करते, लकड़ी का आखिरी हिस्सा पकड़ लेते, मारे तो इनको मार ज़्यादा लगता, तलबा को कम मार लगता था, माशाल्लाह ऐसे थे। लिहाजा आप उनको मारें तो अदब से मारें, इंतकाम की आग से ना मारें, और मारें तो उनकी हड्डी टूटना, फुला होना, माँ बाप को गाली देना, इन तमाम चीज़ों से भी मुकम्मल तौर पर होना चाहिए। और बोलते हैं ना आँखों से डर होना, ये चीज़ हमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत से मिलती है। चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में ये कोड़ा बेड लगा के रखते थे जहाँ सबको नज़र आता था, क्या बताते, अगर तुम बेअदबी करोगे तो कोड़े से मारे जाएंगे, बस कोड़ा लटका रहता तो उस्ताद क्या करे, लकड़ी अपने बाजू रखे, बच्चों को बताया जाए अगर तुम सबक याद नहीं करोगे तो ऐसे होगा। वरना तो असातिज़ा जो नफ्सियात नहीं जानते, रसूलुल्लाह की सीरत नहीं पढ़ते, अपने बच्चों को बेतहाशा ऐसे मारते हैं। व्हाट्सएप के ग्रुप में तो ऐसे ऐसे वाक़यात आते हैं कि उस्ताद ने बच्चे की जान ले ली, अब वो हमारे लोगों को अकल भी नहीं, वो चीज़ें शेयर करते रहते हैं, इसका नुकसान क्या होता है, बच्चों के जहनों में डर बैठता है और माँ बाप संग दिल होते हैं और असातिज़ा संग दिल होते हैं, उसकी भी मुकम्मल तौर पर वहाँ तर्जमानी होती है। इसी तरीके से और एक बात भी है कि जो उस्ताद पढ़ा रहा है उसका नुत्क भी सही होना चाहिए। बाद मदारिस में देखा गया उस्ताद की तजवीद कमज़ोर होती है तो क्या उसका असर क्या होता है बच्चों की तजवीद पर पड़ता है। हम आपको बताते हैं सऊदी अरब में कैसे पाकिस्तानी उलमा हैं, पाकिस्तानी आलिम दीन है, कुरान है, अजमी है, मगर वो अरब के बच्चों को पढ़ाता है तो अरब में रहने वाले बच्चों की तजवीद ख़राब होती है पाकिस्तानी की वजह से। लिहाजा मुकम्मल तौर पर यह नुस्ख होना चाहिए और तलफ़ साफ़ होना चाहिए। उमूमन जब बच्चे हिफ्ज़ करते हैं तो अरब की बहुत गलतियाँ करते हैं, ज़बर की ज़ेर की गलतियाँ करते, लिहाजा इसकी तरफ भी तवज्जो होना चाहिए। और मैं समझता हूँ शोबे हिफ्ज़ में पढ़ाने वाले असातिज़ा अगर अपने बच्चों की तरबियत करना चाहते तो बड़ा बेहतरीन तरीक़ा है, जहाँ जन्नत का ज़िक्र आता है तो वहाँ खड़े होकर बच्चों की तरबियत करें, जहाँ जहन्नम का ज़िक्र आता है तो वहाँ खड़े होकर मुकम्मल ये करें, और जो है खशियत इलाही मुकम्मल तौर पर होना चाहिए। और एक बात भी है असातिज़ा की ज़िम्मेदारी ये है कि कुरान को गानों नज़मों कव्वालियों के तर्ज पर पढ़ने से भी मना करना चाहिए। सालिह फौज़ान हफ़िज़हुल्लाह उन कुर्रा की क़िरात सुनने से मना करते हैं जो नज़मों की तरह पढ़ते हैं, और आपको मालूम है हरमैन में उन कुर्रा को तरावी पढ़ाने की इजाज़त नहीं है जो नज़में पढ़ते हैं। मुकम्मल तौर पर इस तरफ भी तवज्जो देना चाहिए। और असातिज़ा की ज़िम्मेदारी बनती है कि हिफ्ज़ के फ़वाइज़ बताएं। बच्चा जब हिफ्ज़ करता है तो क्या होता है, उसका जहन साफ़ होता है, याददाश्त मजबूत होती है। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ने बड़ी अच्छी बात कही, कहा मन तअल्लमल कुरान अज़मत क़ीमतु, जो कुरान याद कर लेता है उसका दर्जा बढ़ जाता है। और हम आपको बताते हैं जो भी बच्चा हाफिज़ कुरान, जिसके सीने में कुरान आया, मैं समझता हूँ दुनिया के पूरे उलूम उसके लिए आसान। माशाल्लाह हमारे मदारिस में पढ़ने वाले बच्चे जब इंग्लिश पढ़ते हैं उसमें भी टॉप मारते हैं, कन्नड़ा पढ़ते हैं उसमें भी टॉप मारते हैं। कितने ऐसे आपको मिलेंगे हुफाज आलिम इंजीनियर फलां फलां फलां, माशाल्लाह पता नहीं कहां तक पहुंचते हैं। और यह बात याद रखें कुरान जो है असलाफ मुकम्मल तौर पर याद करते थे, फितनों से बचने के लिए बहुत अच्छी ज़रूरत है, सुकून वाली ज़िंदगी मिलती है, गम से दूरी होती है, नफसियाती बीमारी से मुकम्मल तौर पर जो है बंदा रहता है। और आप अपने बच्चों को हाफिज़ कुरान बनाएं, इन फितनों के दौर में
में ये कुरान आपके बच्चों को तौहीद पर सबात कदमी और इस्तेकामत के ज़रिए रहने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा, शख्सियत की तामीर होगी, खुशगवार ज़िंदगी मिलेगी। असातिज़ा के और एक ज़िम्मेदारी है कि जब बच्चे घरों को जाते हैं ना, उनको टाइम टेबल बना के दें कि इतने दिनों में तुम कुरान पढ़ लो, अगर इतने दिनों में तुम कुरान पढ़ कर आओगे तो मैं तुमको इनाम दूँगा। इस तरीके से हिम्मत अफज़ाई करना चाहिए। यहाँ ख़वातीन इस्लाम भी हैं, हम देखते हैं कि उम्मत में जहाँ मर्दों में, बच्चों में, बूढ़ों में कुरान से दूरी है, उम्मत की ख़वातीन भी कुरान से बहुत दूरी हैं। आप औरतों को ला के कुरान पढ़ा लें, 10 में से एक औरत सही पढ़ पाएगी, या तो जो है वो हर्फ को हज़फ करती है या तो लंबा करती है। औरतों को चाहिए, रमज़ान आ रहा है, जिनको कुरान पढ़ना आता है रवानी पैदा करें, जिनको कुरान पढ़ना नहीं आता आदत डालें। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन औरतों उन लोगों को खुशखबरी दी जो कुरान को पढ़ते हुए ज़बान पलटती नहीं है, अटक अटक के पढ़ रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उनके लिए दो अजर हैं। हमें मुकम्मल तौर पर अपने तलबा की हिम्मत अफज़ाई भी करना चाहिए। और एक बात आखिरी बात बनकर के अपनी बात को ख़त्म करते हैं, असातिज़ा जब तलबा को याद कराते हैं तो कहाँ वक्फ करना वे भी बताएँ। उमूमन ऐसे होता है कि वक्फ कहाँ कहाँ करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। रब्बी मूसा व हारून युज़ाफ़ लहुल अज़ाब, जहाँ चाहे पढ़ना शुरू करते हैं। कुरान में जो रुकू बनाए गए ना, वो मज़ामीन के एतबार से हैं। बच्चों को बोलना कहाँ शुरू करना, कहाँ ख़त्म करना, ये वक्फ भी मुकम्मल तौर पर उनको बताना चाहिए। और इन असातिज़ा की और एक ज़िम्मेदारी ये है कि यह असातिज़ा अपने तलबा के हक़ में दुआएँ भी करते रहें। जैसे वालिद की दुआ बच्चों के हक़ में कबूल होती है, उस्ताद रूहानी वालिद का किरदार अदा करता है, उसकी दुआ भी कबूल होती है। जानते हैं मक्के के इमाम हैं अब्दुल्ला बिन अव्वाद अल-जुहनी हफिज़हुल्लाह, इनकी खूबियां क्या हैं देखो, मस्जिद नबवी के इमाम, क़िबलतैन के इमाम, कुबा के इमाम, हरम मक्की के इमाम, माशाअल्लाह चारों मस्जिदों में नमाज पढ़ाई। मेरे एक मतलब रिश्तेदार हैं, उनके वो क्लासमेट हैं अब्दुल्ला बिन अव्वाद अल-जुहनी, ये इमाम हरम कैसे बना ज़रा सुनिए। मेरे वो रिश्तेदार कहते हैं मैं ये में था तो वो बी सेक्शन में थे, अब्दुल्ला बिन अव्वाद अल-जुहनी, जब कुरान की तफसीर की घंटी आती तो क्या करते हैं, अब्दुल्ला बिन अव्वाद अल-जुहनी अच्छे अंदाज से कुरान पढ़, तफसीर घंटी में क्या होता, एक रुकू पहला तलबा पढ़े तो उस्ताद क्या करता, उसका तर्जमा भी करता, तफसीर भी करता। माशाल्लाह उसी वक्त से अब्दुल्ला बिन अव्वाद अल-जुहनी अच्छे अंदाज से कुरान पढ़ते थे। हर दिन पढ़ते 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 माशाल्लाह एक दिन उस्ताद ने उनको दुआ दी, जअलकल्लाहु इमाम अल-हरमैन, अल्लाह ताला तुमको हरमैन का इमाम बना दे। ऐसे ही हुआ, जैसे ही जामिया इस्लामिया से फारिग हुए माशाल्लाह मस्जिद नबवी में पहले साल तरावीह पढ़ने का मौका मिला। वहीं नहीं बल्कि कुबा में, क़िबलतैन में, हर जगह। इनके बारे में आता है उनके पास एक ही कपड़ा होता था, जब वो कपड़ा धोते तो अपने घर में इंतज़ार करते बैठते, कपड़ा सूख जाता तो पहनकर बाहर निकलते। अब देखो अल्लाह ताला कुरान के ज़रिए कहाँ ऊंचे दर्जे पर मुकम्मल तौर पर पहुँचाया है। मेरे दर्स का ये आखिरी खुलासा ये है, उम्मत अगर कुरान से जुड़ती है तो इसकी इज़्ज़त हो सकती है। अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया वअतसिमु बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो। अल्लामा अल्बानी रहिमहुल्लाह ने इस आयत के तशरीह में वह हदीस पेश की है, कहा कुरान को अल्लाह की रस्सी कहा गया है, उसका एक सिरा अल्लाह के हाथ में है, उसका एक सिरा तुम्हारे हाथ में है। अगर तुम अपने सिरे को मजबूती से पकड़ ले तो अल्लाह तबारक व ताला तक पहुंच सकते हो। मैं मुंतजिमीन मदरसा का, सारे उलमा का शुक्रगुजार हूं, मैं एक तालिबे इल्म हूं। मैंने जो छोटी मोटी आपकी बातें आपके सामने पेश की, अगर मैंने इसमें सही बात कही तो अल्लाह की तरफ से है, अगर सबके तलिसानी में मैंने कोई गलत बात कह दी है तो मेरे और शैतान की तरफ से है। गर्मी में आप तमाम हजरत व ख़वातीन ने जो है बैठकर मेरी बातें सुनी। अल्लाह तबारक व ताला मदरसे दारुस्सलाम लतहफ़िल कुरान को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। इस मदरसे में जितने बच्चे पढ़ते हैं अल्लाह ताला इन तमाम बच्चों को हर तरह के फितने से महफूज रखे, सोशल मीडिया के फितने से महफूज फरमाए। और इस मदरसे के जितने मुंतजिमीन हैं, असातिज़ा हैं, अल्लाह ताला उनको मज़ीद हौसला दे, हिम्मत दे, कुव्वत दे। अल्लाह तबारक व ताला उनको अमन व सलामती, सेहत व आफियत के दौलत से मालामाल फरमाए। अल्लाह ताला इस मदरसे के हक़ में जो भी लोग खर्च कर रहे हैं अल्लाह ताला उसको मीज़ान हसनात में शुमार फरमाए। और दुआ कीजिए अल्लाह ताला हम सबको रमज़ान तक पहुँचाए, रमज़ान की बाहर या ज़िंदगी में और एक मतबा देखने की तौफीक अता फरमाए, रमज़ान के हर लम्हे लम्हे से हमें फ़ायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।